Welcome to anandsaronline.com. So today we will be doing area of bounded regions, that is application of integrations, and we will be doing exercise 8.2, starting with question number 1. Find the area of the circle 4x square plus 4y square equals to 9, which is interior to the parabola. X square equals to 4y. So here, first of all, we will simplify the equation of the circle. See, this can be written as x square plus y square equals 9 over 4, that is 3 by 2 whole square, which represents a circle with center 0, 0. And radius equals to 3 by 2. Now we will draw it. So circle ko bana lete hain pehle. So this is 3 by 2 minus 3 by 2 and x square equal to 4y ka parabola. Upar ka banega. Now we need to find the area of bounded region which is inside the parabola. That is, we need to find this area. Iska matlab hai, limit is along y-axis. This is 3 by 2. Ab hume kaha nikalna hai ki ye yahan kahan pe intersect kar rahe hain. Why? Because under the parabola we will find 0 to this particular point and from this point to 3 by 2 under the circle. Aur dono ko aapko twice karna padega. So to find this particular point, what we do, we solve the two equations. Dekho, idhar hai 4x square plus 4y square is equal to 9. And in place of x square, I can write 4y. So equation kya ban jati hai? 4x square plus 16, 4y square plus 16y and minus sign equal to 0. Splitting the middle terms, we have 4 into 9, 36, so we can split it as 18y minus 2y minus sign equal to 0. Okay, Yuvraj? Now this value is not applicable, we are left with only one value. So this value ko yahan likh dete hain, ye value bhi aapki 1 by 2. So area kya ho jayega? Area of bounded region will be 0 to 1 by 2 under the parabola, that is, let us take it as y1 dx plus 1 by 2 to 3 by 2 under the circle, let us take this at so area of bounded region kya ho jayega 0 to 1 by 2 twice x1 dy because limit is along y axis and plus twice of 1 by 2 to 3 by 2 x2 dy where x2 represents the circle. So, yahan par agar aap yahan se value nikaloge x ki, to it will be 2 root 5. So, ye ho jayega 2 under root of y dy from 0 to 1 by 2 and plus twice of 1 by 2 to 3 by 2 and this will be under root of 3 by 2 square minus y square. In question number 2, we have find the area bounded by the curves x minus 1 whole square plus y square equals to 1 and x square plus y square equals to 1. Dekho, Yuvraj, dono circle hai na? Iska center hai 1, 0 aur iska center hai 0, 0 aur radius dono ki 1 hai. Kya karte hain? Sabse pehle circle draw kar lete hain. Circle draw karne ke liye ek coordinate system banaya.
इसको ले लेते हैं सर्कल वन, इसको ले लेते हैं सर्कल टू, राइट। पहला सर्कल है एक्स सेंटर वन जीरो, ये हो गया सर्कल। अब दूसरा सर्कल है सेंटर जीरो जीरो, ठीक है, ठीक है बेटा, हाँ जी सर, ये हो गया वन टू जीरो। अब नीड टू फाइंड दिस एरिया, ये शेडी रीजन है। अब ये पार्टिकुलर पॉइंट चाहिए होगा, है ना, जीरो टू दिस पार्टिकुलर पॉइंट सर्कल वन एंड सर्कल टू के लिए दिस पॉइंट टू वन। तो ये पॉइंट सॉल्व करने के लिए लेट अस इक्वेट द टू, बोथ आर इक्वल टू वन ना, तो एक्स माइनस वन होल स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर कैन बी रिटन एज इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, राइट। वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कट गया, एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स प्लस वन इक्वल टू एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर भी कट गया, सो वी गेट एक्स इज इक्वल टू हाफ, राइट। तो मेरे पास एक्स की जगह आ गया हाफ, एरिया रिक्वायर्ड विल बी जीरो टू हाफ अंडर सर्कल टू, अंडर सर्कल वन, सर्कल वन में वैल्यू क्या आएगी, वन माइनस एक्स माइनस वन होल स्क्वायर। तो इसका तो ये कैसे हुआ बेटे, वाई की वैल्यू निकाल लो ना यहाँ से। हाँ ठीक है ठीक, वन माइनस एक्स माइनस वन होल स्क्वायर का अंडर रूट, यहाँ से वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, प्लस ट्वाइस ऑफ हाफ टू थ्री बाई टू अंडर रूट ऑफ वन माइनस एक्स स्क्वायर डी एक्स, राइट। अब फॉर्मूला लगाएंगे और सिंप्लीफाई करेंगे, ये है आपका ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, इसमें एक्स की जगह एक्स माइनस वन लिख देना और वो ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर स्ट्रेट अवे दिया हुआ। क्या होता है फॉर्मूला अंडर रूट ऑफ ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर का, एक्स बाय टू टाइम्स ऑफ अंडर रूट ऑफ ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, यस यू कैन सी माई प्रीवियस वीडियो, ए स्क्वायर बाय टू साइन इनवर्स एक्स बाय ए, राइट। और अगर डेफिनेट है तो प्लस ही नहीं लगाएंगे, सो इट विल बी ट्वाइस ऑफ एक्स माइनस वन बाई टू अंडर रूट ऑफ सेम थिंग एंड प्लस ए स्क्वायर बाई टू साइन इनवर्स एक्स माइनस वन अपॉन वन एंड प्लस ट्वाइस ऑफ, और ये जीरो टू हाफ हो गया, और हाफ टू थ्री बाई टू में ये हो जाएगा एक्स बाई टू टाइम्स ऑफ अंडर रूट ऑफ वन माइनस एक्स स्क्वायर प्लस वन बाई टू साइन इनवर्स ऑफ एक्स अपॉन वन एंड हाफ से हो गया ये थ्री बाई टू, राइट। कोई डाउट, और आगे आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं लिमिट डाल के, डू इट फास्ट। नाउ इन क्वेश्चन नंबर थ्री इज सेइंग फाइंड द एरिया ऑफ द रीजन बाउंडेड बाय द कर्व्स y is equal to x square plus 2, y is equal to x, x equal to 0, and x is equal to 3, right? ध्यान से देखो, सबसे पहले तो आप देखो, एक तो पैराबोला है, पहला वाला है y is equal to x square plus 2, x square plus 2 का मतलब है it will start with 0 comma 2, when x is 0 then y is 2, right? तो उसका जो वर्टेक्स था ना ऊपर चला जाएगा 2 पर, पैराबोला हो गया ऐसे करके, राइट। और वाई इक्वल टू एक्स की लाइन तो जीरो जीरो से पास करेगी, इट गोज लाइक दिस, राइट। ये होगी वाई इक्वल टू एक्स की लाइन, हो गया वाई इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस टू, देन वी हैव एक्स इक्वल टू जीरो, एक्स इक्वल टू जीरो क्या हो गया वाई एक्सिस, और एक्स इक्वल टू थ्री की लाइन यहाँ ड्रॉ कर लेते हैं, है ना, यहाँ ड्रॉ करो थ्री पर, राइट, क्योंकि एक्स इक्वल टू थ्री, सो वी हैव दिस पार्टिकुलर एरिया एज द एरिया ऑफ बाउंड्री रीजन्स, राइट। एरिया विल बी जीरो टू थ्री अंडर द कर्व, जीरो टू थ्री अंडर द कर्व, राइट। अंडर द कर्व मीन्स वाई वन डी एक्स
प्लस प्लस नहीं माइनस 0 to 3 अंडर द लाइन वाई टू डी एक्स, क्योंकि कर्व के नीचे निकालोगे तो पूरा एरिया निकल जाएगा ना यहाँ तक, है ना, राइट पर किसका निकालोगे तो माइनस ट्राइंगल का निकल जाएगा, हमें बीच वाला चाहिए तो ट्राइंगल का माइनस कर देंगे, तो 0 to 3 वाई वन की जगह आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस टू एंड माइनस 0 to 3 वाई टू की जगह आ जाएगा एक्स डी एक्स, आगे आप लोग कर सकते हैं, डू इट फास्ट। बस अब लिमिट इंटीग्रेट आर माइनस 1, 0, 1, 3 और 3, 2 राइट। देखो सबसे पहले हम इनको प्लॉट कर लेते हैं पॉइंट्स को, फिर देखते हैं हम आगे क्या कर सकते हैं। पहला है x माइनस 1 y 0, सो लेट अस टेक दिस एज माइनस 1, दिस इज 1, दिस इज 2, दिस इज 3, 0, 1, 2, 3 राइट। तो पहला पॉइंट हो गया माइनस 1, 0, ये ए पॉइंट ले लेते हैं, बी पॉइंट एक्स 1, y 3, तो ये पॉइंट हो गया बी, सी पॉइंट एक्स 3, y 2, तो ये पॉइंट हो गया सी राइट। अब हम जरा ट्राइंगल फॉर्म करते हैं, पहला पहली लाइन ये हो गई, उसी लाइन ये हो गई, तीसरी लाइन ये हो गई राइट, ए ए बी ए सी। अब ध्यान से देखो, अगर मैं ए बी का एरिया निकालू, लाइन ए बी का एरिया निकालू तो क्या निकलेगा, माइनस वन से प्लस वन एरिया निकल जाएगा ए बी डी पूरा राइट। हाँ जी, अगर मैं ए से सी का एरिया निकालू तो क्या निकल जाएगा, ट्राइंगल ए सी ई पूरे का निकल जाएगा, और अगर मैं बी सी का निकालू फ्रॉम 1 to 3 तो पूरे ट्रेपेज़ियम का एरिया निकल जाएगा बी डी ई सी। तो मैं क्या करूंगा, लाइन ए बी और लाइन बी सी का एड करके और उसमें से ए सी का एरिया माइनस कर दूंगा। सो नाउ द थिंग इज दैट वी डोंट नो द इक्वेशन ऑफ द लाइन, है ना, वी डोंट नो द इक्वेशन ऑफ द लाइन। सो व्हाट वी डू, वी फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड द इक्वेशन ऑफ द लाइन ए बी। देखो इक्वेशन ऑफ ए बी निकालने के लिए एक फॉर्मूला होता है, टू पॉइंट फॉर्म ऑफ इक्वेशन ऑफ लाइन, विच इज वाई माइनस वाई वन इक्वल टू वाई टू माइनस वाई वन अपॉन एक्स टू माइनस एक्स वन इंटू एक्स माइनस एक्स वन, याद है आपको। सो यहाँ पर ये है आपका एक्स वन वाई वन, ये है आपका एक्स टू वाई टू, ठीक है, जब भी लोगे तो एक्स वन वाई वन एक्स टू वाई टू ले लो। तो इक्वेशन हो जाएगी वाई माइनस जीरो इज इक्वल टू थ्री माइनस जीरो अपॉन वन माइनस माइनस वन इंटू एक्स प्लस वन। सो पहली इक्वेशन होगी वाई इज इक्वल टू थ्री बाई टू टाइम्स ऑफ एक्स प्लस वन राइट। अब जो इक्वेशन ऑफ बी सी आप निकालते हो तो पॉइंट बी आपका कितना है 1, 3 और पॉइंट सी आपका कितना है 3, 2 राइट। तो इक्वेशन हो जाएगी वाई माइनस, इस केस में ये एक्स वन भी वाई वन, वाई माइनस 3 इज इक्वल टू 2 - 3 अपॉन 3 - 1 इंटू एक्स माइनस वन। तो वाई माइनस 3 हो जाएगा माइनस 1/2 इंटू एक्स माइनस वन, इट इम्प्लाइज हमारे पास वाई इज इक्वल टू हो गया माइनस 1/2x प्लस 1/2 + 3, यानी कि इक्वेशन ऑफ बी सी हमारे पास आ गई वाई इज इक्वल्स टू 7/2 माइनस 1/2x विदाउट। सो एक मिनट, ठीक है, नहीं अभी तक गुड। अब इक्वेशन ऑफ ए सी में हम क्या करते हैं, हमारे पास दो पॉइंट है माइनस 1, 0 और 3, 2 राइट। फिर से y माइनस वाई वन इज इक्वल टू वाई टू माइनस वाई वन अपॉन एक्स टू माइनस एक्स वन इंटू एक्स माइनस एक्स वन। तो y हो गया 2/4 दैट इज 1/2 ऑफ x प्लस वन। तो हमारे पास अब पहले तो तीनों इक्वेशन आ गई राइट। अब मैंने आपको क्या बताया था एरिया निकालने के लिए क्या करना, आपको एरिया निकालने के लिए क्या करना, आपको माइनस 1 to 1 अंडर ए बी, है ना, ए बी के नीचे सारे एरिया आ जाएगा, ये सारा आ जाएगा और प्लस भी आ जाएगा। तो मैं ठीक इक्वेशन डाल देता हूँ 3/2 इंटू एक्स प्लस वन और प्लस 1 to 3, 1 to 3 कहाँ है, ये 1 है ये 3 है, 1 से 3 ये निकालेंगे तो सारे एरिया निकल जाएगा प्लस ये भी निकल जाएगा उससे।
है ना, बी सी ई डी का एरिया निकल जाएगा, और बी सी की इक्वेशन क्या दी हुई है, 7/2 माइनस 1/2 एक्स, और ये निकालने के बाद आप इसमें से माइनस करोगे, कहाँ से कहाँ तक, माइनस वन से लेकर थ्री तक, माइनस वन से लेकर थ्री तक ए सी का, विच इज हाफ ऑफ एक्स प्लस वन, ठीक है, रेस्ट यू कैन सिंप्लीफाई इजिली फाइंड आउट। सो क्वेश्चन नंबर 5, यूजिंग द इंटीग्रेशन फाइंड द एरिया ऑफ द ट्रायंगल रीजंस व्हिच साइड्स हैव द इक्वेशंस, नाउ इक्वेशंस आर गिवन, y equal to 2x plus 1, y equal to 3x plus 1, and x is equal to 4. Now see, in previous question, points were given. Now equations are given. तो equation निकालने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपको इनको plot करना पड़ेगा। देखो, पहली वाली equation है y equal to 2x plus 1. It means it passes through 1 on the y-axis, right? Yes, sir. And its slope is 2. इट्स इंक्लाइंड से, आप ऐसे कर लो, रफ बनाना है इसलिए हमने ऐसे ही बना दिया, राइट ऐसे करके बना लो, राइट। और वाई इक्वल टू एक्स प्लस थ्री भी यहीं से जाएगी, लेकिन इट विल बी मोर इंक्लाइंड बिकॉज स्लोप उसका थ्री है, ऐसे कर लो, राइट। चलो इसको रेड कलर से कर देते हैं, और एक्स इक्वल टू फोर की जो लाइन है, इट इज स्ट्रेट लाइन, एक्स इक्वल टू फोर, राइट। पीछे में डाउट करना, हेलो, हाँ जी, कौन, आप कौन बोल रहे हैं, बताइए, नहीं नहीं मैम, अभी नहीं, ओके। सो दिस इज द लाइन ऑफ एक्स इक्वल टू फोर, सो नाउ द रिक्वायर्ड एरिया इज दिस वन, राइट, ये लाइन कौन सी है, वाई इक्वल टू थ्री एक्स प्लस वन, ठीक है युवराज बेटा, ये वाली लाइन क्या है, वाई इक्वल टू एक्स प्लस वन, तो बेसिकली आपको क्या करना है, अपर लाइन में से जीरो टू फोर में से लोअर लाइन का माइनस कर देना है ना, अगर आप जीरो टू फोर अपर लाइन यानी 3x प्लस 1 का निकालोगे एरिया, तो क्या निकलेगा आपके पास, ये सारा एरिया निकल जाएगा ना, ये सारा निकल जाएगा, राइट, ये पूरा निकल जाएगा, लेकिन हमें तो ये नहीं चाहिए, तो वी विल सबट्रैक्ट 0 टू 3, यस, माइनस कर देंगे 2x प्लस 1, और फिर वी विल सबट्रैक्ट 0 टू 4 2x प्लस 1, और फिर आप इनको 0 टू 4 इकट्ठा लेके पहले सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हो, राइट, सो ये रह जाएगा 0 टू 4 एक्स टी एक्स, एक्स स्क्वायर बाई 2, एंड दिस विल बी 0 टू 4, दिस विल बी 16 अपॉन 2 व्हिच इज 8 माइनस 0, सो द आंसर इज 8 स्क्वायर यूनिट्स, राइट। एरिया लाइंग अबव एक्स एक्सिस, अबव एक्स एक्सिस and included between x square plus y square is equal to 8x and inside the parabola y square equal to 4x, right? देखो सबसे पहले देखो ये इक्वेशन किसकी, x square plus y square equal to 8x, आपको पता है, हेलो, यस सर, दिस इज द इक्वेशन ऑफ अ लाइन, दिस इज द इक्वेशन ऑफ अ सर्कल, सर्कल, सॉरी, तो ये है इक्वेशन ऑफ सर्कल, सर्कल, इक्वेशन ऑफ सर्कल हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस एट एक्स प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू जीरो, राइट, इसका परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे, परफेक्ट स्क्वायर जैसे मैंने आपको सिखाया था, हाफ स्क्वायर ऐड सब्ट्रैक्ट करके 8 का आधा करेंगे 4 हो जाएगा, उसका स्क्वायर करेंगे 16 हो जाएगा, 16 ऐड किया सब्ट्रैक्ट किया या दोनों तरफ 16 ऐड कर दिया, ये हो जाएगा x माइनस 4 होल स्क्वायर प्लस y स्क्वायर इज इक्वल टू 4 स्क्वायर, इसका मतलब ये आ गया सर्कल विद सेंटर 4 0 और रेडियस इज इक्वल टू 4, राइट,
अब आपके पास एक सर्कल बन गया है जो है 4 0, जिसका रेडियस 4 है और सेंटर 4 0 है। राइट राइट सर। और उसके अलावा आपने एक पैराबोला बनाना है वाई स्क्वायर इक्वल टू 4x, तो वाई स्क्वायर इक्वल टू 4x इज समथिंग लाइक दिस। और कह रहा है अबव एक्स एक्सिस इसलिए बिलो एक्स एक्सिस छोड़ दीजिए। एंड देन ही सेज इनसाइड द पैराबोला एंड द सर्कल मींस वी नीड टू फाइंड ओनली दिस एरिया। राइट, जब हमें ये एरिया निकालना है इट मींस हमें पहले पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन भी ढूंढना पड़ेगा। यस सर। पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ढूंढने के लिए हम दोनों को सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो जीरो से लेके इस पॉइंट तक अंडर द पैराबोला और पैराबोला इस पॉइंट से लेके फॉर दिस ये कितना था टोटल रेडियस थे 4, तो ये 8 हो गया। राइट ये 4, 0 सेंटर हो गया। आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर की जगह 4x इज इक्वल टू 8x। यहाँ से भी कर सकते हो आप, वी गेट एक्स स्क्वायर प्लस 4 माइनस 8, तो माइनस 4x इक्वल टू 0, सो x इंटू एक्स माइनस 4 इक्वल टू 0, सो x इज इक्वल टू 0 4। राइट, तो रिक्वायर्ड एरिया आ जाएगा आपके पास 0 टू 4 अंडर द पैराबोला दैट इज y1 dx एंड प्लस 4 टू 8 y2 dx। तो पहले लगा देना 0 टू 4, पैराबोला में से y के लिए निकालोगे तो 2 रूट एक्स आ जाएगा जी। और फिर 4 टू 8 सर्कल की निकालोगे तो सर्कल में y की वैल्यू क्या आ जाएगी, 4 स्क्वायर माइनस x माइनस 4 होल स्क्वायर, 4 स्क्वायर माइनस x माइनस 4 होल स्क्वायर का dx। एनी डाउट? नो सर। उसके बाद आप अंदर आप आराम से कर लोगे 2 रूट एक्स हो जाएगा x टू पावर 3 बाई 2 अपॉन 3 बाई 2 फ्रॉम 0 टू 4 एंड प्लस x माइनस 4 बाई 2 अंडर रूट ऑफ सेम थिंग प्लस ए स्क्वायर बाई 2 दैट इज 16 बाई 2 दैट इज 8 एंड साइन इनवर्स ऑफ x माइनस 4 बाई 4। राइट राइट सर। 4 टू 8 विद आउट? नो सर। क्वेश्चन नंबर 3, find the area of the region lying in the first quadrant, lying in first quadrant and bounded by y equal to 4x square, that is x square is equal to y by 4, एक ही बात है ना? Then and x is equal to 0, y is equal to 1, y is equal to 4. तो सबसे पहले x square equal to 4, y by 4, ये कैसे बनेगा? वही x square equal to y वाला ही कर्व है, हमें तो रफ बनाना है। We don't need to have any precise figure. So ये हो गया आपके पास x equal to 0, that is the y axis, y equal to 1, ये हो गया y equal to 1, ये हो गया y is equal to 4. And in the first quadrant, so we will have only this area. So 1 to 4, area will be 1 to 4 integration of x dy. Ab x ki value yahan se nikalo to kya ho jayegi? Root y by 2. So root y by 2, 1 to 4 dy. This is the required expression. You can simplify it and find the answer. Kallo. क्वेश्चन नंबर 4 देखो, y इज इक्वल टू मॉड ऑफ x प्लस 3 एंड वी नीड टू इवेलुएट दिस माइनस 6 टू 0 मॉड ऑफ x प्लस 3 dx। देखो सबसे पहले हम इसका ग्राफ बनाते हैं मॉड ऑफ x प्लस 3। देखो बड़ा सिंपल सा ग्राफ है ये, वी ग्राफ होता है और इसका वर्टेक्स कहाँ होता है जहां पर ये 0 होता है, y की वैल्यू 0 होती है। y की वैल्यू 0 कहाँ होगी? जब माइनस 3 डालेंगे। राइट
हाँ जी सर, माइनस थ्री डालने पे जीरो आ रहा है, तो एक तो ले लेते हैं, माइनस थ्री डालने में जीरो आ रहा है, और जीरो डालने में क्या आएगा, थ्री, थ्री। और माइनस सिक्स डालने पे भी क्या आएगा, थ्री, राइट। तो ये जो कर्व है ना, ग्राफ जो है ना, ये ऐसे बनेगा, इधर से भी इधर बनेगा, उधर से भी ऐसे बनेगा, राइट। ये तो हो गया कर्व। अब वो कह रहा है फ्रॉम माइनस सिक्स टू थ्री, यानी कि ये एरिया और ये एरिया, तो बेसिकली दिस इज ट्वाइस ऑफ माइनस थ्री टू जीरो मॉड ऑफ एक्स प्लस थ्री डी एक्स, राइट। यस सर। और माइनस थ्री से जीरो कुछ भी डालेंगे इसमें पॉजिटिव आएगा, सो वी जस्ट ओपन द मॉडुलस एंड राइट इट एज एक्स प्लस थ्री ओनली, एंड देन वी इंटीग्रेट एंड गेट द आंसर। क्या हो जाएगा, ट्वाइस ऑफ x square by 2 plus 3x, and then we will put the limit minus 3 to 0 and we get the answer. Question number 5 देखते हैं। Now in question number 5 we have find the area bounded by y is equal to sin x between x equal to 0 and x equal to 2 pi. देखो ध्यान से देखो, y equal to sin x जो कर्व होता है ना, you know that the maximum value of sin x is what? 1, right? Right sir. तो यहाँ पर और मिनिमम माइनस वन होता है, तो आप यहां से ऐसे करके एक इसका वो बना सकते हो, वन साइकिल जीरो पाई टू पाई, राइट, x axis. Now we need to find this area as well as this area. So area required will be 0 to pi sin x dx, or is cut twice because both are symmetric. Yes. Twice of sin x ka integration kya ho jayega? Minus cos x. Cos x. 0 to pi, that will be twice of minus cos pi and minus minus cos 0. Cos pi kitna hota hai? Minus 1, to ho jayega minus of minus 1. Answer aa gaya 2 into 2, which is 4. Now in question number 6 we have find the area enclosed between the parabolas y square is equal to 4ax and y is equal to mx. देखो y square equal to 4ax कैसे बनेगा, आपके पास ऐसे करके y square equal to 4ax, right? Right sir. y equal to mx ही हो जाएगा, right? Now we require this area. एरिया निकालने के लिए जीरो टू दिस पार्टिकुलर पॉइंट, दिस पॉइंट को निकालने के लिए हम दोनों को सिंप्लीफाई करते हैं। वाई इक्वल टू एम एक्स जब हमने इसमें डाल दिया तो ये हो जाएगा एम स्क्वायर एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू फोर ए एक्स। वी हैव एम स्क्वायर एक्स स्क्वायर माइनस फोर ए एक्स इक्वल टू जीरो, सो एम स्क्वायर एक्स माइनस फोर ए कॉमन ले लिया एक्स इक्वल टू जीरो, सो इधर एक्स इज इक्वल टू जीरो और एक्स इज इक्वल टू फोर ए बाई एम स्क्वायर, राइट। तो ये ले लेते हैं 4a by m square, ठीक है युवराज। सो एरिया विल बी 0 टू 4a by m square। देखो यहाँ पे अगर हम कर्व के नीचे का निकालेंगे तो पूरा एरिया आ जाएगा, ये सारा एरिया आ जाएगा, हाँ जी। लेकिन ट्राइंगल का एरिया नहीं चाहिए हमें, तो यू विल राइट दिस अंडर द कर्व, दैट इज यहाँ से y की वैल्यू निकालेंगे तो हो जाएगा 2 रूट ऑफ ax, x भी ब्रैकेट अंडर रूट में है, माइनस जीरो टू फोर ए बाई एम स्क्वायर एंड एम एक्स लाइन के नीचे कह रही है। नाउ इधर टू रूट ए कॉन्स्टेंट है, बाहर ले लो, इंटीग्रेशन ऑफ रूट एक्स करके इसमें वैल्यू लगा दो और आंसर इसमें ए और एम के फॉर्म में ही आएगा, ओके, ठीक है। माइनस एम बाहर ले लो, एक्स डी एक्स का इंटीग्रेशन कर दो जीरो टू फोर ए बाई एम स्क्वायर, आंसर विल कम ओनली इन द फॉर्म ऑफ ए एंड एम। You can get the answer yourself. Next is question number 7. Mm-hmm.
देखो क्वेश्चन नंबर 8 फाइंड द एरिया ऑफ द स्मॉलर रीजन बाउंडेड बाय x स्क्वायर अपॉन 9 प्लस y स्क्वायर अपॉन 4 इक्वल्स टू 1 एंड द लाइन x अपॉन 3 प्लस y अपॉन 2 इज इक्वल टू 1। देखो इस इक्वेशन ऑफ इलिप्स को अगर हम ऐसे लिखें x स्क्वायर अपॉन 3 स्क्वायर प्लस y स्क्वायर अपॉन 2 स्क्वायर इक्वल टू 1 सो वी गेट द A and B values, which are 3 and 2, right? Right, sir. फिर मैं इसका ellipse बना देता हूँ। Ellipse कैसे बनेगा? ये हो गया आपके पास 3, minus 3, 2 and minus 2. This is 0 and then equation of line, equation of line इधर कौन सी होगी, x intercept है इसका 3, y intercept है 2, right? ये equation of line होगी। Now we require the area of the smaller region, means we require this region. तो क्या करेंगे, ellipse की equation में से line minus कर देंगे, हाँ जी, area आ जाएगा 0 to 3 y1 dx, यानी कि इसमें से निकालेंगे y की वैल्यू, तो y की वैल्यू यहां से क्या आ जाएगी, y की वैल्यू आ जाएगी 2 by 3 times of 3 square minus x square, right? Right, sir. And minus 0 to 3, यहां से लाइन की इक्वेशन क्या आ जाएगी, 2 by 3 into 3 minus x. ठीक है, आप इसको स्टेप से भी कर सकते हो, आप लिख सकते हो y by 2 is equal to 1 minus x by 3, फिर 3 minus x upon 3, फिर 2 उधर लेके जाओ तो यही आ जाएगा, right? And further you can simplify and get the answer. Using the method of integration, find the area of the region bounded by absolute value of x plus absolute value of y is equals to 1. देखो सबसे पहले आप इसको ओपन करेंगे, आपके पास केसेस होंगे, केस 1 when both are greater than or equal to 0, it means x plus y is equals to 1 over, right? Right. Case 2, when x is positive but y is negative, right? उस केस में ये तो हो जाएगा x, लेकिन y हो जाएगा minus y. Case 3, when x is less than 0 and y is greater than 0, we get minus x plus y equals to 1. That is x minus y is equal to minus 1. And case 4 we have x bhi negative hai, y bhi negative hai, means minus x minus y is equal to 1, to x plus y is equal to minus 1 aa gaya, right? So mere paas 4 equation aa gayi, first, second, third, haan ji sir, aur fourth, right? अब मैं इसकी पहले ड्रॉ कर लेता हूं लाइंस। देखो पहली क्वेश्चन है यहां पर x plus y equal to 1, इट मींस दैट लाइन विल बी लाइक दिस, राइट? ओनली लाइन सेगमेंट रहेगी बिकॉज x एंड y आर बोथ पॉजिटिव, राइट? यस सर। जो भी x plus y is equal to 1, ये 1 है, ये भी 1 है, x minus y, तो x negative y positive means the line will be over here, right? ये minus 1 ले लेते हैं, उसी तरह से एक लाइन ये हो जाएगी और एक ये हो जाएगी, कौन कौन सी लाइन्स होंगी ये, ये लाइन हो जाएगी x माइनस y इज इक्वल टू 1, ये हो जाएगी x प्लस y इज इक्वल टू माइनस 1, दोनों नेगेटिव हैं और यहाँ पर x माइनस y इज इक्वल टू माइनस 1, राइट? यानी x 0 y माइनस 1 ऐसे करके आप प्लॉट कर सकते हो। बेसिकली हमारे पास चार रीजन है, चारों सिमेट्रिक है, तो आप ये वाले रीजन को निकाल लेते हैं और इंटू 4 कर देंगे, एरिया विल बी 0 टू 1, इधर हो जाएगा 1 माइनस x dx, राइट? यहाँ से निकाल लो 1 माइनस x dx और इसका 4 टाइम्स हो जाएगा 4 टाइम्स ऑफ x माइनस x स्क्वायर बाय 2,
हो जाएगा 4 टाइम्स ऑफ 1 माइनस 1 बाई व्हिच इज हाफ, तो 2 इनटू हाफ कितना हो गया 2 स्क्वायर यूनिट्स. यस सर. सो इन क्वेश्चन नंबर 16 एरिया बाउंडेड बाय y इज इक्वल टू x क्यूब x एक्सिस एंड द कोऑर्डिनेट्स x इक्वल टू माइनस 2 एंड x इक्वल टू 1. देखो जब इस टाइप का क्वेश्चन आ गया आपके y इक्वल टू x क्यूब, तो पहले आप y इक्वल टू x क्यूब का कर्व ड्रॉ करते हो कैसे होता है याद रखना, ये फ्री हैंड बनाना है तो इसमें ज्यादा आपको मशक्कत नहीं करनी. राइट, इट इज समथिंग लाइक दिस. सो x इक्वल्स टू माइनस 2 मींस द लाइन गोज लाइक दिस माइनस 2 पे, एंड x इक्वल टू 1 द लाइन गोज लाइक दिस. अब ये दो एरिया निकालने, अब इसमें जो कैच पॉइंट है वो क्या है, जब आप बिलो x एक्सिस का एरिया निकालोगे ना तो वो नेगेटिव आता है, इसकी वैल्यू नेगेटिव आती है, जबकि नेगेटिव वैल्यू होती नहीं है. आप क्या करते हो, दोनों को एरिया निकाल के पहले दोनों का एब्सोल्यूट वैल्यू निकालते हो और फिर ऐड करते हो. जैसे माइनस 2 टू 0 एक्स क्यूब डी एक्स और प्लस 0 टू 1 एक्स क्यूब डी एक्स. देखो अगर आप इसको बिना मॉडुलस किए करोगे ना तो गड़बड़ हो जाएगी, पहले मॉडुलस करना पड़ेगा. देखो एक्स टू पावर 4 बाई 4 माइनस 2 टू 0 ये हो जाएगा 0 बाई 4 माइनस 16 बाई 4 विच इज माइनस 4. अगर मैं एब्सोल्यूट वैल्यू ना करता तो नेगेटिव एरिया आ जाता. राइट, यहाँ पे वही एक्स पर 4 बाई 4 0 टू 1 हो गया प्लस 1 बाई 4. इस केस में क्योंकि मैंने एब्सोल्यूट वैल्यू ले लिया तो 4 प्लस 1 बाई 4 आ रहा है विच इज 17 बाई 4. राइट, विच इज द राइट आंसर. अगर आप ऐसे नहीं करते स्क्वायर यूनिट्स आ गए, अगर आप ऐसे नहीं करते, आप एब्सोल्यूट वैल्यू नहीं निकालते तो माइनस 4 प्लस 1 बाई 4 आ जाता, माइनस 15 बाई 4 हो जाता और उसका एब्सोल्यूट वैल्यू क्या हो जाता 15 बाई 4. ऑप्शंस में उन्होंने 15 बाई 4 भी दिया हुआ, राइट, माइनस 15 बाई 4 भी दिया हुआ, तो वो गलत है. ऑप्शन नंबर डी इज द करेक्ट चॉइस. ठीक है. यस सर, दैट्स इट बेटा, बाकी सब आप खुद कर लेंगे. डाउट?